एक बार की बात है, एक छोटी सी चिड़िया थी जो एक बड़े पेड़ पर रहती थी। हर सुबह वह मधुर आवाज में गाना गाती थी। पास के बच्चे उसकी मीठी बोली सुनकर बहुत खुश होते थे। एक दिन तेज आंधी आई और उसका घोंसला टूट गया। चिड़िया बहुत दुखी हुई, लेकिन उसने हार नहीं मानी। अगले दिन उसने फिर से टहनियां जोड़कर नया घोंसला बनाया। कुछ ही दिनों में वह पहले से भी सुंदर बन गया। यह देखकर सबने सीखा कि मेहनत और हिम्मत से कोई भी कठिनाई पार की जा सकती है।